तो दोस्तों आई एम प्रेटी श्योर आप सभी की लाइफ में वो छींक तो आई होगी जिसने आने से पहले ही आपको अलविदा कह दिया हो और कभी वापस मुड़ के भी ना देखा हो। तो ड्यूरिंग दिस टाइम योर ब्रेन इट क्रिएट्स अ मेंटल टेंशन जो आपको वो नोटिफिकेशन ट्रिगर करते रहता है कि भाई काश ये छींक आ जाती तो मुक्ति मिल जाती, टू गेट दैट पीस ऑफ माइंड, राइट। तो अभी साइकोलॉजी में वी कॉल दिस ज़ाइगार्निक इफेक्ट एंड बट इट सेज इज लाइक योर ब्रेन इट रिमेंबर्स अनफिनिश्ड टास्क बेटर देन द कंप्लीटेड वंस। तो लाइफ में मोटिवेशन का ट्राई नहीं करना है, कुछ छोटी छोटी चीज़ें स्टार्ट करो एंड यू नो योर माइंड विल नीड दैट सेंस ऑफ इनकम्प्लीटनेस टू अचीव समथिंग इन योर लाइफ। ओके, दैट्स इट।